एक लड़की रिक्शा में जा रही थी। रास्ते में उसने एक अंगूर खिड़की से बाहर फेंक दिया। धूप तेज थी, अंगूर मिट्टी पर पड़ा रह गया। तभी वहाँ एक चिड़िया आई। उसने अंगूर देखा और रुक गई। चिड़िया रोज पास की जगह से थोड़ा थोड़ा पानी लाती और अंगूर के पास गिरा देती। दिन बीते, महीने बीते, वो अंगूर एक छोटी बेल बना और फिर बड़ी अंगूर की बेल बन गई। चिड़िया ने पहले खुद अंगूर खाया, फिर उसने अपने बाकी पक्षी दोस्तों को भी बुलाया। सब ने अंगूर खाए और बोले, अरे अंगूर खट्टे हैं। सब जोर जोर से हंसने लगे। लेकिन चिड़िया हंसते हंसते अचानक रोने लगी, क्योंकि इतनी मजेदार कहानी के बाद भी आपने अभी तक वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।